दोस्तों, सियाराम टेक में आपका स्वागत है। ये सैमसंग का डबल डोर फ्रिज है 5 स्टार। इसके अंदर आवाज़ आ रही है, जैसे डोर को ओपन कर रहे हैं तो इसका ना आवाज़ आ रही है, वो आप देखिए। जैसे ओपन करेंगे इसको तो ये आवाज़ आ रही है, ये देखिए। जब ये इस वजह से हो जाता है, यहाँ हिंज के यहाँ पे स्क्रू लगता है, वो लूज होने के कारण ये आवाज़ आने लग जाती है। तो इसको ओपन करेंगे और इसको सेट करेंगे। डेटा की सहायता से इसको खोलेंगे। 10 नंबर गोटे से ये तीनों खोलेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये नट है, इसकी वजह से ये प्लास्टिक लूज हो गई है, तो इसको टाइट करेंगे। ये अच्छे से टाइट हो गया। अच्छे से टाइट करते हैं इसको। अब इसको चेक करते हैं, आवाज़ आती नहीं आती। अब ये देखिए, बिल्कुल आवाज़ बंद हो गई है, एकदम स्मूथली होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलिएगा। तो थैंक यू। अब ये देखिए, बिल्कुल आवाज़ बंद हो गई है, एकदम स्मूथली होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलिएगा। तो थैंक यू।